फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं भव्या हेल्थ केयर। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले। हेलो एवरीवन, वेलकम टू भव्या हेल्थ केयर और मैं हूँ आपकी दोस्त भव्या। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी छाती और गले में जमी कफ को कैसे आप एक ही दिन में साफ कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं एक घरेलू उपाय। मौसम बदलने के साथ गला खराब, खांसी, जुकाम और कफ की समस्या होना एक आम बात है। कफ होने पर सेहत से जुड़ी और भी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इससे बचने के लिए आप घरेलू उपायों की मदद कर सकते हैं, जिससे आप कफ की परेशानी से राहत भी पा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं हमारी इस वीडियो में। तो इसके लिए आपको क्या क्या सामग्री चाहिए। 500 मिलीलीटर पानी, 1 टीस्पून अजवाइन, 1 टीस्पून हल्दी और 1 टीस्पून शहद। तो चलिए जानते हैं इसको बनाने का तरीका। एक बर्तन में पानी डालकर आप मध्यम आंच पर गैस को रख दें। जब पानी उबलने लगे तो इसमें अजवाइन और हल्दी डाल दें। इससे आपकी बलगम की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। इसे ठंडा होने पर एक मिश्रण में 1 टीस्पून शहद मिलाकर पीने से भी आपकी छाती में रक्त संचय यानी कि चेस्ट कंजेशन साफ हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना कि आप एक घरेलू उपाय की मदद से छाती में जमे बलगम को एक दिन में साफ कर सकते हैं। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल भव्या हेल्थ केयर को आज ही सब्सक्राइब